सो हे गाइस, आज के न्यू वीडियो में आप सभी को बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज मैं फिर से आप सभी के लिए दो ऐसे साउथ इंडियन मूवी के इंट्रो बीजीएम लेके आ चुका हूँ जो कि काफ़ी मज़ेदार होने वाले इस वीडियो में, जो कि आप लोग जियो टून लगा सकते हो। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं। सो हे दोस्तों, फाइनली हम लोग आ चुके हैं डिस्प्ले पे। तो सबसे पहले आपको जियो 7 ऐप्स को ओपन कर लेना है और ये वाला जियो 7 गोप्रो वर्जन वाला सब्सक्रिप्शन, ठीक है। तो आप लोग ऑलरेडी मैंने इस टॉपिक पे वीडियो बनाया है, आप लोग जाके डाउनलोड कीजिए डिस्क्रिप्शन वीडियो देख के, ठीक है। तो जैसे ही ओपन करेंगे इस ऐप को, आप देखिए एक्सप्लोर पे क्लिक करना है। एक्सप्लोर जहाँ पे मैंने एरो चिन्ह दिया है, ठीक है। जैसे क्लिक करो इसमें जियो टून ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पे मैंने एरो दिया है उसी पे क्लिक करने के बाद इसमें एक टाइटल टाइप करने का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आपको एक टाइटल टाइप करना है जो कि मास्टर द ब्लास्टर एक बीजीएम, काफ़ी अमेजिंग इंट्रो बीजीएम है। तो आई होप पसंद आएगा। जिसने भी सुना है उसको पता ही है, अगर नहीं सुना तो चलिए सुनाते हैं, सुन लीजिए, देन आप लोग जियो टून सेट कर पाएंगे इसको। लेट्स सी। Got the man with the plan right here. Bringing swag with the man right here. Living up on. सो फाइनली आप लोगों ने सुन ही लिया, तो इजीली आप लोग इसको जियो टून लगा सकते हो। सो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे दोस्तों। तो चलिए नेक्स्ट जो बीजीएम होने वाला है इंट्रो बीजीएम, उसके लिए आपको क्या करना है, तेलुगु बीजीएम के लिए आपको टाइप करना है जो टाइटल मैंने कॉपी पेस्ट किया है, ठीक है। ये भी काफ़ी मज़ेदार है, काफ़ी लोगों ने मुझे रिक्वेस्ट किया है। चलिए सुनाते हैं इसे भी। सो दोस्तों फाइनली आप लोगों ने सुन ही लिया, तो पसंद आने पर वीडियो को थोड़ा सा शेयर कर दिया करो और लाइक जरूर करना, और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करना इस तरह से इंटरेस्टिंग टॉपिक पे वीडियो पाने के लिए। चलिए।